धूप में एक नन्हा डायनासोर तड़प रहा था। मम्मी, मैं तंदूर बन रहा हूँ, वो चिल्लाया। पसीने पसीने होकर भागा और सीधा बर्फ में कूद गया। झक्कास, ये हुई ना बात। फिर नजर पड़ी फ्रिज पर। खुलते ही अंदर घुस गया, चश्मा डगाया, पोज मारते हुए बोला, स्वैग देख रहे हो, फ्रिज मेरा स्पा है। और फिर बर्फ इकट्ठा कर डायनो ने खुद का कूल पूल बना डाला। कूदा, तैरा और बोला, गर्मी का फुल बंदोबस्त, डायनो स्टाइल में बॉस।